दोस्तों ये बंदा सबकी मदद करता है। देखिए इस लड़की का बहू ने लड़की का किस तरह मदद करेगा। यहाँ से उसके थैली से पैसे निकाल लिया है और लड़की है वो अपना पहले इसको स्टिक उठा कर देगी, उसके बाद अपना पैसा देखेगी, उसके पास पैसा नहीं है और वो रोने लगेगी। देखिएगा ये लड़का उसके पास कैसे मदद करता है। उसके पास थोड़ा ही पैसा था, वो कैसीनो में लगाने आई थी और उसका पैसा भी चोरी हो गया है। बंदा देखिए वो कैसे उसका मदद कर रहा है। उसने गड्डी सा पैसा लेकर उसके थैली में डाल दिया है और देखिए वो देख कर एकदम खुश हो जाएगी और ये चला जाएगा बंदा। देखिए बंदे के लिए एक लाइक जरूर कीजिएगा दोस्तों।